दोस्त, भारत में सबसे पहले कोरोना का मरीज कहाँ पाया गया था? और क्या आपको पता है कि ऐसा कौन सा देश है जहाँ पर मुर्गी नीले रंग का अंडा देता है? एंड दुनिया में सबसे छोटे अंडे कौन सी पक्षी देती है? तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। नंबर 1, हमारे दुनिया में एक ऐसा भी देश है जहाँ पर मुर्गी नीले रंग का अंडा देती है और उस देश का नाम है चिली। नंबर 2, भारत में सबसे पहले कोरोना का मरीज भारत के केरल राज्य में पाया गया था। नंबर 3, दुनिया में सबसे छोटे अंडे देने वाली पक्षी को देखने और जानने से पहले वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके फॉलो कर लीजिए। हमिंग बर्ड दुनिया में सबसे छोटे अंडे देने वाली पक्षी है।